आखिर ऐसी कौन सी जगह है जहां पर एक बार भी बारिश नहीं हुई है? फैक्ट नंबर 1, अभी तक का सबसे ज्यादा हाईएस्ट टेम्परेचर 57.8 डिग्री सेल्सियस नापा गया है। 1992 में लीबिया के अजीजिया शहर में नापा गया था। फैक्ट नंबर 2, अगर अंटार्कटिका का सारा बर्फ पिघल जाए तो ओशियन की हाइट 200 फीट से बढ़ जाएगी और हमारे भारत में जितने भी समुद्री इलाके हैं सब डूब जाएंगे। जापान और मालदीव जैसे देश तो दिखेंगे भी नहीं। फैक्ट नंबर 3, ऐसी जगह जहाँ पर कभी भी बारिश नहीं हुई उसका नाम चिली का अटकामा डेजर्ट है। इसके कुछ इलाकों में आज तक बारिश नहीं हुई।